अगर आपको सर्दी हुई है और आपको अगर बहुत ज़्यादा कफ़ हो गया है, बहुत ज़्यादा बलगम जमा हो गई है जो ठीक नहीं हो रही, अगर आप साँस ले रहे हैं तो बहुत ज़्यादा, अगर आपको छाती में घरघराहट की आवाज़ आ रही है, इतना बलगम बैठ गया है, या अगर आपको ब्रोंकाइटिस की समस्या है, तब भी आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कफ़ निकालने में बहुत ही अच्छा असर दिखाती है। अगर आपको साँस लेने में तक दिक्कत हो रही है, अगर आपको इतना बलगम बन रहा है, तो आप यूज़ करें एंटिम टाट 30, या आप रैकवर्क की या एसबीएल की किसी भी कंपनी का आप यूज़ कर सकते हैं। आपको इसे लेना कैसे है? आपको 1/4 कप पानी लीजिए, उसमें 5 बूंद डालिए इस दवा का, और सुबह, दोपहर, शाम 3 बार इसका इस्तेमाल कीजिए। इसे लगभग आप 3 दिन तक यूज़ करें। इससे जो है आपका जो बलगम है, अगर चाहे आपके छाती में जकड़न हो गई है, इतना बलगम है, तब भी आपको ये बहुत जल्दी आराम दे देगा। जो आपको घरघराहट फ़ील हो रही है, घरघराहट महसूस हो रही है बलगम के वजह से, उससे आपको राहत मिलेगी। जो आपका कफ़ है वो ईज़िली निकलेगा, बहुत ही आसानी से निकलेगा। सर्दी अभी के मौसम में ख़ासकर अभी विंटर्स में जो है, जो होती है, उसमें ये बहुत अच्छा असर दिखाती है। आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। अगर आपको साँस लेने में तक दिक्कत हो रही है, तब भी आपको जो है इससे आराम मिलेगा। धन्यवाद।